चीज को नहीं दिखाता हूँ। मैं चीज देखने जाऊँ। आप मुझे नहीं बुलाना मम्मी। मेरे पास हाय मम्मा। मेरे पास बाबू इधर आओ। क्या आप मुझे कोई पोएम सुना सकते हो? एक वो बेटा था। लकड़ी की काठी सुनाइए। लकड़ी की काठी थी, धीरे धीरे एक लकड़ी की काठी थी, आसमान में उड़ती थी और खरोश शाम सवार दुनिया घूमने बारंबार। अब क्या सुनाऊं? कोई दूसरी सुनाइए। एक कुआं पैदा था। एक कुआं पैदा था। में पानी थोड़ा था, कुआं डाला कंकर पानी ऊपर। अब मुझसे लेकर आने है जो उसका पानी हाथ लगा दे देगी, बाहर निकालो दे देगी। और कोई सुनाओ। और कोई सुनाइए। बड़े मोटे थे, बड़े मोटे थे, साइकिल चलाते थे, मम्मी मारती थी, हम रोते थे। कैसे रोते थे? चिल्लाते थे। कैसे रोते थे कार्तिक? जरा इधर देख कर बताइए ना। तो कैसे रोते थे? ये आप बताओ क्या है? इस पर क्या छपा है? क्या है? तभी नहीं तितली बटरफ्लाई। अच्छा पीछे तक पे घुमाना है। अच्छा नहीं उसको फेंकना नहीं, इधर लाओ। ठीक है, नहीं फेंकता। चलो और कोई पोएम सुनाओ। और कोई झूठ बोल रहे हो।